रात में बड़े भाई की साली के कमरे में मिले छोटे भाई की घरवालों ने सुबह शादी करा दी। लड़की के कमरे से लड़का पकड़ाए जाने की खबर के बाद लोगों की भीड़ उमड़ पड़ी। रात में ही पंचायत बैठी और लड़के के घर वालों को बुलाया गया। इसके बाद दोनों पक्षों के मानने के बाद शादी करा दी गई। मामला बिहार के सारण जिले के मुढ़वा एराजी का है। जानकारी के अनुसार विकास कुमार भाभी की बहन से मिलने के लिए शनिवार की रात उसके मायके गया था। चुपके से वो भाभी की बहन के कमरे में पहुंच गया। घर का काम निपटाने के बाद भाभी की बहन भी कमरे में आ गई। इसी बीच आवाज होने से घर वाले वहां पहुंच गए और दोनों से दरवाजा खोलने कहा।